एक रात जब चांद की रोशनाओं को चमका रही थी, अमरान को एक अजीबोगरीब आवाज़ सुनाई दी। ये आवाज़ जंगल की तरफ से आ रही थी, जो गांव से कुछ फासले पर था। अमरान को तजस्सुस हुआ कि आखिर ये आवाज़ें कैसी हैं और कहाँ से आ रही है। इसने अपने दोस्त अली को भी इस बारे में बताया। अली भी एक बहादुर नौजवान था और अमरान का सबसे करीबी दोस्त था। तीसरा बाब, जंगल की तरफ सफ़र। अमरान और अली ने फैसला किया कि वो दोनों इस पुरस्कार आवाज़ की हकीकत जानने के लिए जंगल का रुख करेंगे। अगली सुबह वो दोनों अपने सफ़र की तैयारी में लगे। इन्होंने खाने पीने की अशिया, पानी की बोतलें और कुछ हथियार भी साथ ले लिए ताकि अगर कोई खतरा पेश आए तो वो इससे निपट सके।